इसका नाम इंग्लिश में सी अनेमोने और हिंदी में इसे समुद्र रत्न ज्योति कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में सी अनेमोने और हिंदी में इसे समुद्र रत्न ज्योति कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में स्क्विड और हिंदी में इसे विद्रूप कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में ऑयस्टर और हिंदी में इसे कस्तूरा या सीप कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में ऑक्टोपस और हिंदी में इसे ऑक्टोपस कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में मॉलस्क और हिंदी में इसे मॉलस्क कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
नाम इंग्लिश में मानता रे और हिंदी में इसे मंता रे कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में मैनेटीज और हिंदी में इसे मैनेटिस कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में लॉबस्टर और हिंदी में इसे झींगा मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में लीफी सी ड्रैगन और हिंदी में इसे पत्तेदार समुद्री ड्रैगन कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में जेली फिश और हिंदी में इसे जेलीफिश कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में किलर व्हेल और हिंदी में इसे किलर व्हेल, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में हर्मिट क्रैब और हिंदी में इसे एकांतवासी केकड़ा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
इंग्लिश में फ्लाइंग फिश और हिंदी में इसे उड़ने वाली मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में ईल और हिंदी में इसे ईल मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। हिंदी में इसे डॉल्फिन कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में क्रैब और हिंदी में इसे केकड़ा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में कॉरल और हिंदी में इसे मूंगा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में क्लाउन फिश और हिंदी में इसे क्लाउन फिश कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में क्लैम्स और हिंदी में इसे कौड़ी या सीपी कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में ब्लू टांग और हिंदी में इसे नीला टांग कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
इंग्लिश में शार्क और हिंदी में इसे शार्क कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में सीवीड और हिंदी में इसे समुद्री शैवाल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में शेल और हिंदी में इसे शेल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में सीगल्स और हिंदी में इसे सीगल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में बेलुगा और हिंदी में इसे बेलुगा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इंग्लिश में एंजल फिश और हिंदी में इसे एंजल मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। नाम इंग्लिश में स्टिंगरे और हिंदी में इसे स्टिंगरे मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
नाम इंग्लिश में स्टार फिश और हिंदी में इसे स्टार फिश कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में टर्टल और हिंदी में इसे कछुआ कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में वॉलरस और हिंदी में इसे दरियाई गाय व घोड़ा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में व्हेल और हिंदी में इसे व्हेल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।